आप लोग देख सकते हैं ये होम थिएटर का पिन टूट गया है और यहाँ पे हमने एक देसी जुगाड़ लगाया है जिससे एवी कल से बाहर से हम लोग आराम से चला सकते हैं भाई लोग। कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अच्छे से एक तार को छीलो, यहाँ पे डालो तो बाद में टूट ही जाता है। ऐसे ही इस भैया का भी टूट गया होम थिएटर का, जो हमने बाहर में एक था डीवीडी का प्लेयर का, उसका वहाँ पे लगा दिया है और बेहद ही बेहतरीन चलेगा भाई लोग। आपका भी अगर ऐसा ही पिन टूट गया है तो आप आराम से ऐसे कर सकते हैं। तो देखिए कैसे कर रहे हैं हम लोग। और स्पीकर में अभी कार्ड को देख सकते हैं मैंने किस तरह से जोड़ रहा हूँ। आप लोगों को भी इस तरह ही जोड़ लेना है जैसे कि मैं जोड़ रहा हूँ। उसको जोड़ने के बाद हम जोड़ने से पहले आप यहाँ पे एक कवर चढ़ा लीजिए, क्योंकि अच्छा लगेगा, बाद में टूटेगा नहीं जो इससे, इसलिए दिखने में भी अच्छा रहेगा। ये कवर ये जोड़ लेने के पास हमको इसके ऊपर एक सोल्डरिंग करना पड़ेगा, क्योंकि सोल्डरिंग थोड़ा थोड़ा कर लेगा तो जब भी साउंड बास बड़ा होगा तो स्पीकर का गाना बजेगा तो नहीं फटेगा। तो आप लोग को ये ज़रूर करना है, थोड़ा थोड़ा सोल्डरिंग कर लेना है। मैं अभी कर लूँगा, देख लो कैसे करना है। ज़्यादा नहीं भाई लोग, थोड़ा थोड़ा कर लेना है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू भाई लोग, आप लोग का प्यार, आपका सपोर्ट। अभी मैं इसके ऊपर एक कवर चढ़ा देता हूँ जिससे मुझे ये वीडियो बनाने में बहुत टाइम लग गया था। एक एक का तार जोड़ो तो इसलिए मैंने वीडियो को बाद में बोला था और बहुत ही आवाज़ आ रहा था भाई। वहाँ पे जो कस्टमर लोग होते हैं ना, उसका आवाज़ तो अच्छा नहीं लगा, इसलिए मैं बाद में बोल रहा हूँ थोड़ा आगे पीछे चला देना भाई, चलेगा। देख सकते हैं मैंने इस तरह से कर लिया है। हम वहाँ पे कहीं भी ले सकते हैं, आराम से लगाओ, ना झंझट कोई। भाई आपको कनेक्शन का दिखा दूंगा किस तरह से कनेक्शन करना है आप लोग को, और ना कंसर्ट इस होम थिएटर में जो आउट वो जो बॉक्स आ रहा है उसमें 5 बस का केबल आ रहा है और ग्राउंड का। इस तरह से आप लोग को कर लेना है।